हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी लोग का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो की नई जानकारी के साथ आया हूँ। तो ये है फ्रेंड्स आपका रेस्पायराडी। ये रेस्पायराडी एक सिरप है और इसके बारे में मैं जानकारी देने वाला हूँ। तो ये एक फ्रेंड्स सूखी खांसी का दवा है। यदि आपको खांसी हो गया है तो ये सेवन आप लोग कर सकते हैं। सबसे बेस्ट दवा ये मानी जाती है। इसका मैन्युफैक्चरिंग कंपनी फ्रेंड्स जेनो कंपनी, जो कि बहुत हाईलाइटेड कंपनी है, बहुत बेस्ट कंपनी है। और इसका प्राइस देखें तो फ्रेंड्स इसका प्राइस है 77 रुपये। अभी फिलहाल में प्राइस चल रहा है। और इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट है फ्रेंड्स 21 मई 2021 और अप्रैल 2024 में एक्सपायरी डेट है इसका। तो इसके एक्सपायरी और मैन्युफैक्चर के बीच में 3 साल का गैप है, तो काफ़ी अच्छा गैप है, यानी कि इसके काफ़ी लंबे समय तक आप लोग यूज़ कर सकते हैं। ठीक है। तो यदि आप लोग कोई खांसी ठीक हो जाती है तो आप लोग बाद में भी दूसरी खांसी दूसरी को हो गया है तो ये यूज़ कर सकते हैं, दूसरे को भी हो गया है तो यूज़ कर सकते हैं। ठीक है। तो इसका डोज क्या है फ्रेंड्स, डोज में बता दो। इसका डोज है फ्रेंड्स, यदि आप लोग एडल्ट हैं, 15 साल से ऊपर है, तो आप लोग इसको 5 ml करके 3 बार ले सकते हैं, सुबह दोपहर और रात में। ठीक है। और आप लोग बच्चे हैं, यदि 10 12 साल से नीचे हैं, तो आप लोग इसको 2.5 ml 3 ml 2.5 या 3 ml 3 बार यूज़ कर सकते हैं, सुबह दोपहर और शाम में। तो और बच्चे को इसको यदि लेना है तो आपको पहले डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, एक बार देख लें, दिखा लें, तभी लें। तो ये था छोटा सा जानकारी फ्रेंड्स। और मुझे आशा है वीडियो को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी बताएं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और मैं रेगुलर इस तरह की वीडियो लेकर आता रहता हूँ। चलिए, धन्यवाद।